Good morning, students. How are you? Are you fine? Okay. Students, today we are going to learn pictures name of sound of vowel E. आज हम क्या करने जा रहे हैं? Sound of E की pictures name करने वाले हैं. As you know, we have done the pictures name of sound of vowel A. हमने sound of A की pictures name कर ली हैं. Today we are going to learn pictures name of sound of vowel E. आज हम कौन सी करेंगे? Sound of E की. Now look at the picture. Can you tell me what is this? This is an egg. This is an egg. Tell me the spelling of egg. E-double-G, egg. Speak loudly. E-double-G, egg. Speak loudly. E-double-G, egg. Look at the picture and tell me what is this? This is 10. अब आपने काउंटिंग में 10 करा ना, अब नंबर नेम्स में 10 के स्पेलिंग भी लिखते हैं. क्या लिखते हैं? T-E-N, 10. बेटा, when you will do the pictures name, you will use the small letters. Nobody will use the capital letters. अब यहाँ पर आप जब 10 के स्पेलिंग लिखेंगे, then you will write the small letters. आप T जो लिखेंगे small में लिखेंगे like this. T-E-N, 10. Speak loudly. T-E-N, 10. Calm down. What is this? Net. मैंने आपको पहले बताया था बेटा, जैसे आपके घर में चाय छाननी होती है, उसकी नीचे जाली होती है ना, ये वाली, इसको इंग्लिश में नेट बोलते हैं. क्या बोलते हैं? नेट. अब मम्मा को कैन आपको दिखाएंगी, जो नीचे जाली होती है उसको नेट बोलते हैं. टेल मी द स्पेलिंग ऑफ नेट. N-E-T, नेट. स्पीक लाउडली. N-E-T, नेट. N-E-T, नेट. स्पीक लाउडली. N-E-T, नेट. कम डाउन. कैन यू टेल मी व्हाट इज दिस? दिस इज जेट. मैंने आपको बोला था एरोप्लेन को जेट भी बोलते हैं. क्या बोलते हैं? जेट. जेट के स्पेलिंग क्या होते हैं? टेल मी द स्पेलिंग ऑफ जेट. J-E-T, जेट. स्पीक लाउडली. J-E-T, जेट. स्पीक लाउडली. J-E-T, जेट. काम डाउन. व्हाट इज दिस? पेन. व्हाट इज दिस? पेन. अब मैम आपकी नोटबुक किससे चेक करती हैं? पेन से चेक करती हैं ना. आपने हैव यू सीन द पेन? आपके घर में भी होगा पेन. मम्मा को बोलना, मम्मा शो मी पेन. ओके. टेल मी द स्पेलिंग ऑफ पेन. P-E-N, पेन. स्पीक लाउडली. P-E-N, पेन. स्पीक लाउडली. P-E-N, पेन. कम डाउन. व्हाट इज दिस? डैन. व्हाट इज दिस? डैन. मैंने आपको बोला था लॉइन कहाँ रहता है? डैन में. डैन को हिंदी में गुफा बोलते हैं. लॉइन कहाँ रहता है? डैन में. दिस इज डैन. टेल मी द स्पेलिंग ऑफ डैन. D-E-N, डैन. स्पीक लाउडली. D-E-N, डैन. स्पीक लाउडली. D-E-N, डैन. व्हाट इज दिस? वेट. देखो बेटा, जब आपकी मम्मा वॉशिंग करती हैं, कपड़े धोती हैं, तार पे डालती है ना, कपड़े गीले होते हैं तो नीचे पानी गिर रहा है, देखो उससे. गीले को, जब कोई चीज़ गीली होती है उसको बोलते हैं वेट. क्या बोलते हैं? वेट. टेल मी द स्पेलिंग ऑफ वेट. W-E-T, वेट. स्पीक लाउडली. W-E-T, वेट. कम डाउन. कैन यू टेल मी व्हाट इज दिस? दिस इज वेब. वेब किसको बोलते हैं बेटा? जाले को. अब आपके घर में दीवारों पर जाला लगा होता है ना, वो जाला कौन बनाती है? मकड़ी. तो जाले को इंग्लिश में बोलते हैं वेब. क्या बोलते हैं? वेब. W-E-B, वेब. स्पीक लाउडली. W-E-B, वेब. स्पीक लाउडली. W-E-B, वेब. कम डाउन. दिस इज बेटा, अब एक पिक्चर होती तो अब आप लिखते हैं मैन. अब ये 2 है ना, 2 मैन हैं हो गए, तो आप यहाँ पे मैन नहीं लिखोगे, आप लिखोगे मैन. अब आपको मैंने कहा था अगर 1 से मैन ज़्यादा हो जाते हैं, 2, 3, 4, 5 या 10, तो वो मैन नहीं रह जाते हैं, वो मैन बन जाते हैं. M-E-N, मैन. स्पीक लाउडली. M-E-N, मैन. काम डाउन. व्हाट इज दिस? दिस इज बेड. बेड जिसमें आप रात को सोते हैं, स्लीपिंग करते हैं ना, बेड पे सोते हैं ना, उसको बेड बोलते हैं. दिस इज बेड. स्पेलिंग ऑफ बेड. B-E-D, बेड. स्पीक लाउडली. B-E-D, bed. बेटा, now you will do the practice 2 or 3 times and you will learn all the spellings. करेंगे ना आप? Very good.